السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هاذم لذات الموت فإنه لم يذكره أحد في ذيق من العيش إلا وساو عليه. محترم مساتذہ کرام اور دینی ملی بھائی اور دوستو، آج کے جس اجلاس میں جس موضوع کے تحت میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ ہے موت ایک اٹل حقیقت. سامعین کرام، آج اس دنیا میں ہر چیز کے تعلق سے اختلاف پایا جاتا ہے. وہ کوئی بھی مسئلہ ہو، نماز کا مسئلہ ہو، روزے کا مسئلہ ہو، حج کا مسئلہ ہو، زکوٰۃ کا مسئلہ ہو، بس کسی بھی چیز کا مسئلہ ہو اس میں اختلاف پایا جاتا ہے. لیکن موت ایک ایسی حقیقت ہے، ایک ایسا مسئلہ ہے جس کے تعلق سے کسی کو کوئی اختلاف نہیں. ہر ایک کو اس بات پر یقین ہے اور پختہ یقین ہے کہ اسے ایک دن اس دنیا سے جانا ہے، ایک دن اسے اس دنیا سے رخصت ہونا ہے. چاہے مسلمان ہو، یہودیت کا ماننے والا ہو، عیسائی ہو، صابی ہو، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، اسے اس بات پر یقین ہے کہ اسے ایک دن اس دنیا سے جانا ہے. اور موت ہر زندہ شخص پر آتی ہے. اس سے پہلے جب انبیاء کرام نے اپنے قوموں کو خبردار کیا کہ تم مرنے کے بعد دوبارہ لوٹائے جاؤ گے، تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ وَقَالُوا أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. انہوں نے کہا کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے، جب ہم مر جائیں گے مٹی ہو جائیں گے تو ہمارا لوٹنا یہ بعید ہے، نہیں لوٹیں گے. یہاں پر انہوں نے باس بادل موت کا انکار کیا لیکن موت کا انکار نہیں کیا. انہوں نے خود موت کی تصدیق کی. وَقَالُوا أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا، کہ جو ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے تو ہمارا لوٹنا بعید ہے. محترم سامعین، موت ہر شخص پر آتی ہے، چھوٹا ہو، بڑا ہو، امیر ہو، غریب ہو، حاکم ہو، محکوم ہو، آقا ہو، غلام ہو، کوئی بھی شخص ہو، عاقل ہو، بالغ ہو، کوئی بھی شخص اس میں موت آتی ہے. اور جب موت آتی ہے تو وہ شخص نہ خود موت کے چنگل سے اپنے آپ کو بتا سکتا ہے اور نہ اس کے گرد و پیش بیٹھے ہوئے اشخاص اس کو موت کے چنگل سے بتا سکتے ہیں. وہ فرعون جو انا ربکم الاعلا کا دعویٰ کرتا تھا، اپنے آپ کو سب سے بڑا رب مانتا تھا، لوگوں کو اپنے سامنے سر بسجود ہونے کا حکم دیتا تھا، جب موت نے اسے آدھا پہنچا، موت نے جب اسے جکڑ لیا اپنے شکنجے میں، اس کی ایک نہ چلی، بے بس ہو گیا موت کے سامنے. اس نے اپنے گھٹنے ٹیک دیے موت کے سامنے اور توبہ کرنے پر مجبور ہو گیا. یہ الگ بات ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کی توبہ کو قبول نہیں فرمایا. اللہ رب العالمین نے اپنے کلام مقدس میں دو ٹوک فیصلہ سنا دے و فرمایا وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ. اے نبی، ہم نے آپ سے پہلے کسی کے لیے ہمیشہ کی زندگی نہیں بنائی. اَفَإِن مِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ، اے نبی کیا آپ وفات پانے والے ہیں تو یہ ہمیشہ ہمیں زندہ رہیں گے؟ نہیں، یہ ایسا نہیں ہو سکتا، بلکہ کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس موت کا مزہ چکھنے والی ہے، ہر نفس کو ایک دن مرنا ہے. یعنی اے نبی، نہ آپ سے پہلے کوئی ہمیشہ کے لیے زندہ رکھا گیا، نہ آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے اور نہ آپ کے بعد آنے والے نسلیں ہمیشہ کے لیے زندہ رکھے جائیں گے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، لو کان فی الدنیا بقا لما مات رسول مسلم محمد، کہ اگر اس دنیا میں کسی کے لیے بقا ہوتی، کسی کے لیے ہمیشہ کی زندگی ہوتی، تو سیدنا افضل الرسل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہ ہوتی. لیکن ہمارے نبی تو حقیقت میں وفات پا چکے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں
कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मलकुल मौत को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की रूह को कब्ज़ करने के लिए भेजा। जब वो उनके पास पहुंचे रूह निकालने के लिए तो मूसा ने उनको एक थप्पड़ रसीद क्या भगा दिया। वो अल्लाह के हुजूर शिकायत लेके गए, उन्होंने कहा अल्लाह तूने मुझे एक ऐसे बंदे के पास भेजा जो मौत का ख्वाहा नहीं है, जो मरना नहीं चाहता अभी। अल्लाह ने कहा जाओ मूसा से कह दो कि अपना हाथ एक गाय पर रखे, फिर उसके हाथ में जितने बाल आएंगे उसी के बकद वो जिंदगी जिएगा, यानी एक बाल के बकद एक साल, जितना बाल आएगा उतना साल वो जिंदगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह, उसके बाद कहा मौत मरना है। फिर मूसा ने कहा कि जब मुझे एक दिन मरना ही है तो अभी ही मुझे मौत पसंद है। मालूम हुआ कि कोई शख्स कितने ही लंबी उम्र ना पा जाए उसे एक दिन मरना है। मौत का जब वक्त आ जाता है तो अल्लाह एक लम्हा भी मोहलत नहीं देता। वलन युअख्खिर अल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, कि जब मौत का वक्त आ जाता है तो अल्लाह एक लम्हा भी उसको वक्त नहीं देता है। और मौत उस वक्त में आती है जो वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके लिए फिक्स कर दिया, उसके लिए मुतय्यन कर दिया है। फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअख़िरून सा'अतन वला यस्तक़दिमून, कि जब उनके मौत का वक्त आ जाता है तो न एक लम्हा ताखिर करते हैं न एक लम्हा तक़दीम। और मौत यह किसी चीज़ है जिसके ताल्लुक से कोई नहीं जानता कि वो कहाँ पर मरेगा, घर में मरेगा, घर के बाहर मरेगा, अपने वतन में मरेगा, दयारे गैर में मरेगा, शहर में मरेगा, देहात में मरेगा, कहाँ मरेगा किसी को नहीं मालूम। और कब मरेगा, अहद तफूलियत में, उनफान शबाब की हालत में, अधेड़ उम्र की हालत में, बुढ़ापे के हालत में मरेगा किसी को नहीं मालूम। अल्लाह ने फरमाया सूरह लुकमान में वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा वमा तदरी नफ्सुम बि अय्यि अर्दिन तमूत, कि कोई नहीं जानता कि वो कल क्या कुछ कमाएगा और कोई नहीं जानता कि उसकी मौत किस सरजमीन पर होगी। और मौत ये ऐसी चीज है जिससे कोई राह फरार इख्तियार नहीं कर सकता है। कोई मौत से खायफ व हरासा होकर भागना चाहे तो ये सोचे लाओ मैं मौत से ऐसी जगह छुप जाऊं जहां मुझे मौत ना सके, जहां मुझे मौत ना पकड़ सके, नामुमकिन है। एक बंदा इस दुनिया के किसी भी गोशे में रूपोश हो जाए, किसी भी गोशे किसी भी खित्ते में छुप जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके लिए जो वक्त मुतय्यन कर दिया है, वो मौत का जो वक्त मुतय्यन किया वो तो उसके हाथ में आकर रहेगी। अल्लाह ने फरमाया कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु फइन्नहु मुलाकीकुम, ऐ नबी आप कह दीजिए कि जिस मौत से तुम भागते हो, जिस मौत के खौफ व हिरास की वजह से तुम भाग रहे हो, वो मौत तुमसे मुलाकात करके रहेगी। और एक दूसरे मकाम पर अल्लाह ने फरमाया अइनमा तकूनु युद्रिककुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, कि तुम दुनिया के किसी भी गोशे में क्यों ना रूपोश हो, तुम जहां कहीं भी हो मौत तुम्हें आकर रहेगी। बोलो कुन तुम थे गुरु जी मोशैदा, अगर छो तुम ना काबिले तस्खीर मजबूत किले में ही क्यों ना रूपोश हो, मौत तुमको आकर रहेगी। मोहतरम सामने खुलासे कलाम यह है कि मौत एक अटल हकीकत है जिससे किसी को छुटकारा नहीं। मौत अपने मुकर्रा वक्त पर आती है और मौत से कोई बच नहीं सकता और किसी को नहीं मालूम कि मौत उसकी कहां पर आएगी। इसलिए मेरे भाई दोस्तों हमें चाहिए हम मौत से पहले कवद गनीमत तसव्वुर करें, उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत और रियाजत जिक्र और फिक्र नवाफिलो सुनन नवाफिल के अहतमाम में गुजारें, ताकि जब हमारा इंतकाल हो तो हमारा परवरदिगार हमसे राजी हो। हमें से कोई इस धोखे में ना रहे कि अभी हम बहुत साल जिएंगे, बाद में तौबा कर लेंगे, बाद में हम आमाले सवाले कर लेंगे, क्योंकि अगर उसी वक्त मौत आ गई तो हमसे बड़ा बदनसीब कोई नहीं होगा। अल्लाह ने फरमाया वान फिकु मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातियकुमुल मौत, कि हमने जो कुछ तुमको दिया है मौत के आने से पहले उसको खर्च करो। इतना समय इसलिए हमें मौत से गाफिल रहने के बजाय मौत की तैयारी करने चाहिए। हम में से हर शख्स को अपने उन रिश्तेदारों के बारे में सोचना चाहिए जो कल तक हमारे साथ थे, हमारे साथ उनका खाना पीना उठना बैठना सोना जागना चलना फिरना बस तमाम मामलात उनके हमारे साथ होते थे, आज वो हमारे साथ नहीं है। आज इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, वो इस दुनिया से जा चुके हैं, मिट्टी के ढेर तले दब चुके हैं। बड़ी हैरत होती है ऐसे शख्स पर, बड़ा अफसोस होता है ऐसे शख्स पर जो अपने कंधे पर कई जनाजे उठा चुका हो, अपने कंधे पर कई जनाजे उठा चुका हो, अपने हाथों से कई मैयत को दफन कर चुका हो, अपनी आंखों से कब्रस्तान के खौफनाक मनाजिर देख चुका हो, अपने कानों से लोगों के अचानक मरने के वाकया सुन चुका हो, फिर भी मौत से गाफिल हो। ये
कैसे हो मुमकिन हो जाता है ये चीज, कैसे सर्वज भारत एक इंसान से अपने हाथ से एक मयत को दफन कर रहा है लेकिन उसके दिल में यह ख्याल पैदा नहीं होता कि जिस तरह आज मैं दफन कर रहा हूं उसे भी इसी तरह मुझे भी दफन कर दिया जाएगा। जिस एक बंदा अपने जनाजे पर अपने कंधे पर जनाजा उठा रहा है लेकिन उसके दिल में यह ख्याल पैदा नहीं होता कि जिस तरह आज मैं जनाजा उठा रहा हूं मुझे भी इसी तरह उठाया जाएगा। अपने आंखों से कब्रस्तान के खौफनाक मनाजिर देख रहा है लेकिन उसके दिल में मौत का डर पैदा नहीं होता। अपने कानों से लोगों के अचानक मरने के वाकया सुन चुका है फिर भी मौत से गाफिल है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अक्सिरु ज़िक्र हाज़िमि लज़्ज़ाति अल-मौत फ़इन्नहु लम यज़्कुरहु अहदुन फ़ी ज़ैक़िन मिन अल-'ऐशि इल्ला वस्अ'उ इलैह। कि मौत की तमन्नाओं को, आरज़ुओं को, ख्वाहिशात को खत्म करने वाली चीज मौत को याद करो। فَإِنَّهُ لَمْ يَذْكُرُهُ أَحَدٌ فِي زَيْقٍ مِّنَ الْعَيْشِ إِلَّا وَسَّعَهُ عَلَيْهِ। क्योंकि जो कोई शख्स उसे मौत की हालत में याद, उसे तंगी की हालत में याद करता है अल्लाह उसे फराक मनाता है, मानता बना देता है। एक सहाबी अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं अल्लाह के रसूल के साथ बैठा हुआ था, इतने में एक सहाबी आए और सलाम किया, फिर सवाल किया अल्लाह के रसूल मोमिनों सबसे अफजल शख्स कौन है, सबसे बेस्ट सबसे अफजल शख्स कौन है मोमिनों में। आपने फरमाया अहसनहुम अखलाका, अखलाक के एतबार से जो सब पर हावी हो, जिसके अखलाक सबसे अच्छे हों, आदात व अतवार सबसे अच्छे हों, वो सबसे अफजल है। फिर उन्होंने सवाल किया कि सबसे ज़्यादा अक्लमंद कौन है, आपने फरमाया अक्सरहुम लिलमौत ज़िक्रा व अहसनहुम लिमा बादहु इस्तेदादन उलाइका लक्यास, कि जो मौत को सबसे ज़्यादा याद करने वाला हो और मौत के मराहिल बाद आने वाले मराहिल की सबसे ज़्यादा तैयारी करने वाला हो, यही वो लोग हैं जो अक्लमंद हैं। और हकीकत में यही एक अलामत, यही अलामत है कि जो शख्स अक्लमंद होता है वो मौत की तैयारी करता है, मौत से खायफ व हरासा रहता है, मौत के बाद आने वाली मराहिल की तैयारी करता है और मौत से कभी भी गाफिल नहीं होता। आज हम मौत से इस कदर गाफिल हैं, बिल्कुल तैयारी नहीं करते, हमें कोई फिक्र नहीं है। इसके बहुत सारे असबाब हैं, दो सबब का मैं जिक्र करता हूँ। पहला सबब है हब्बे दुनिया, दुनिया की मोहब्बत। आज हमारे अंदर दुनिया की मोहब्बत, उसकी शहवत लज्जत, उस दुनिया की रंगीनियाँ इस कदर जन्म ले चुकी हैं कि हम मौत से बिल्कुल गाफिल हो चुके हैं। हमारे सामने हर वक्त लंबी ख्वाहिशात की लंबी चौड़ी फहरिस्त मौजूद रहती है जिनको पूरा करना हमने अपना मकसद हयात बना लिया है और उन्हीं की तकमील में अपनी पूरी जिंदगी खेप देते हैं। कुछ ख्वाहिशात की तकमील करते हैं और फिर नई ख्वाहिशात जन्म लेती हैं और हमारा पूरी जिंदगी उसी में सफ हो जाती है। फिर जब फरिश्ते अजल मौत का दरवाज़ा खटखटाता है तब हमें अफसोस होता है और उस वक्त अफसोस होने से क्या फ़ायदा। यह पहला सबब हुब्बे दुनिया। और दूसरा सबब है जहालत। बहुत सारे लोग इस बात से धोखा खा जाते हैं, अपनी जवानी से धोखा खा जाते हैं कि अभी हम जवान हैं, अभी हम सरोल जिस्म के हैं, हट्टे खट्टे हैं, तनोमंद हैं, हमको मौत कहाँ से आएगी, अभी हम नहीं मरेंगे। और अगर देखा जाए समाज में, आप देखिए बहुत सारे कुछ ही ऐसे लोग हैं जो अधेड़ उम्र के हाथ में पहुंचते हैं, बुढ़ापे के हाथ में पहुंचते हैं, और अक्सर लोग बूढ़े होने से पहले वफात पा जाते हैं। और कोई कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी तंदुरुस्ती से धोखा खा जाते हैं, वो ये सोचते हैं कि मौत तंदुरुस्त शख्स को नहीं आती, मौत जो कमज़ोर होता है, जो लागी शख्स होता है मौत उसको आती है। लेकिन ये गलत फहमी है, मौत किसी को भी आती है और कभी भी आती है, इससे हमें मौत से गाफिल होने के बाद मौत की तैयारी करनी चाहिए और दुनिया में इस तरह ज़िंदगी बसर करना चाहिए, इन रंगीनियों से कटकर, इन ख्वाहिशात से कटकर इस तरह ज़िंदगी बसर करें। किस तरह है तो अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने मेरे फरमाते हैं अख़ज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमन की भी फ़क़ाल कुन फिद दुनिया कअन्नका क़रीबुन अव आबिरु सबील। अय अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, दुनिया में इस तरह ज़िंदगी बसर करो जिस तरह एक अजनबी शख्स, एक मुसाफिर शख्स ज़िंदगी बसर करता है। अब एक अजनबी शख्स को देखिए, जहाँ उसकी कोई पहचान नहीं होती, उसका किसी से लेन देन नहीं रहता है, उसका कॉन्टेक्ट अल्लाह रब्बुल आलमीन से रहता है, वो
किसी से मेल जोल, उसका मेल जोल कोई तालुक नहीं रहता है किसी से। और एक मुसाफिर शख्स जब सफर करता है तो बीच में कितनी हरालियां, कितने ही खुशगवार माहौल क्यों ना आ जाए, वहां पर वो ठहरता नहीं है, बल्कि उसको अपने मंजिल पर पहुंचने की फिक्र रहती है। इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि दुनिया कान न का गरीब नवाबिर सभी, कि दुनिया में इस तरह जिंदगी बसर करो जिस तरह एक अजनबी और एक मुसाफिर जिंदगी बसर करता है। इसीलिए अब्दुल्लाह बिन उमर कहा करते थे, इज़ा अमसैता फला तंतज़िर अल-मसा वैदा अस्बहता फला तंतज़िर अल-मसा वैदा अमसैता फला तंतज़िर सबा वखुज़ मिन सिहतिका लिमर्ज़िका व मिन हयातिका लिमौतिका, कि जब तुम शाम करो तो सुबह का इंतज़ार न करो, और जो सुबह करो तो शाम का इंतज़ार न करो, और अपने तंदुरुस्ती की हालत में इस कदर नेकियां इकट्ठा कर लो कि जो तुम्हारी बीमारी के हद में काम आए, और अपनी ज़िंदगी में इस कदर नेकियां इकट्ठा कर लो जो तुम्हारे मरने के बाद काम आए। तुम समझ नौ रही वो चीज़ जो हमें मौत से, मौत के दुनिया से गाफिल करती है, दुनिया के रंगीनियों से बाज रखती है, मौत के याद करने में मदद करते है, वो है ज़ियारत कब्र। इसलिए हमें अल्लाह के रसूल ने पहले ज़ियारत कब्र से मना फरमाया था, बाद में इजाज़त दे दी और कहा तुम कब्र की ज़ियारत करो। जब हम कब्र पर जाएंगे, वहाँ पर मनाजिर देखेंगे, खौफनाक मनाजिर, तो हमारे दिल में मौत का डर पैदा होगा, उसके बाद के आने वाले मराहल की तैयारी की शौक पैदा। इब्ने क़ुदामा रहमतुल्लाह ने मौत को याद करने के हवाले से लोगों की तीन किस्में लिखी। उन्होंने कहा है कि मौत को याद करने के हवाले से लोगों की तीन किस्में हैं। एक वो किस्म के लोग जो मौत को बिल्कुल याद नहीं करते, मौत से हमेशा गाफिल रहते हैं, उनको मौत की कोई चिंता नहीं, कोई फिक्र नहीं होती, दुनिया की रंगीनियों, दुनिया की हरियालियों में मशगूल रहते हैं। और दूसरे वो शख्स के लोग जो मौत की कसरत से तैयारी करते हैं, मौत की बहुत तैयारी करते हैं, नेकियों से मुसल्ला रहते हैं, सुनन नवाफिल का अहतमाम करते हैं, और कभी उनके जी में मौत की कराहियत आती है तो इसीलिए आती है कि वो मजीद नेकी की ख्वाह होते हैं, वो चाहते हैं हम मजीद नेकी कमा लें। ये दूसरे किस्म के लोग। और तीसरे किस्म के वो लोग जो हमेशा मौत की तैयारी करते हैं, मौत से, मौत के बाद आने वाले मराहिल की हमेशा तैयारी करते रहते हैं। हमें चाहिए हम देखें, हम अपने नफ्स का मुहासबा करें कि हमारा शुमार इन तीनों किस्मों में से किस किस्म में है, और हमें चाहिए कि हम अपना शुमार, अपना नाम उस फहरिस्त में लिखवाएं जो हमेशा मौत याद करते हैं। मेरे भाई दोस्तों, आप अगर आपको दो सफ़र करना है और एक सफ़र के ताल्लुक से मालूम है कि एक सफ़र फला वक्त करना है, एक सफ़र के ताल्लुक से नहीं मालूम कि सफ़र कब करना है, आप किस सफ़र की तैयारी करेंगे? यकीनन जो है अकलमंद होगा, जो होशियार होगा, वो उस सफ़र की तैयारी करेगा जिसके ताल्लुक से उसे मालूम है कि वो सफ़र कब करेगा। एक के ताल्लुक से मालूम है फला तारीख को करना है तो बाद में तैयारी कर लेगा, एक के ताल्लुक से नहीं मालूम कि कब करना है, इसको चाहिए कि हमेशा से उस सफ़र की तैयारी करें, रस्ते सफ़र बांधे रहें। वो सफ़र है मौत, मरना, आखिरत की सफ़र, आखिरत का सफ़र। किसी को नहीं मालूम कि सफ़र कब करना पड़ जाए, किसी को नहीं मालूम कि सफ़र कब करना पड़ जाए, इसलिए हर शख्स को उसकी तैयारी किए रहनी चाहिए। आज हम इस दुनिया के हुसूल में जो अपनी पूरी पूरा शब रोज़ एक कर दे रही हैं, मौत से इस कदर गाफिल है, दुनिया की हैसियत कुछ नहीं है, एक तिनके के बराबर भी नहीं है, एक मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है इसकी हैसियत। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह के रसूल ने मतलब फरमाया कि तुम में से दुनिया की हैसियत कौन जानना चाहता है? साबिक है अल्लाह के रसूल, मैं जानना चाहता हूँ। वो गए एक जगह, कुछ कूड़ा पड़ा हुआ था, अल्लाह के रसूल गए वहाँ पर, कुछ कपड़े पड़े हुए थे, कहा ये दुनिया की हैसियत, ये एक वक्त था जब इसको ज़ेब-तन करते थे लोग, इसको पहनते थे, आज इसको फेंके हुए हैं, ये दुनिया की हैसियत। कुछ गोबर कुछ लीद पड़े हुए थे, अल्लाह के रसूल ने कहा यह दुनिया की हैसियत। एक वक्त था जब यह अनाज था, आज इसकी कोई हैसियत नहीं, यह दुनिया की हैसियत। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको मौत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए, मौत के बाद आने वाले मराहिल की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तकब्बल अकरम। अस्सलामु अलैकुम।